सॉल्विन कोल्ड टैबलेट एक दवा है जिसका इस्तेमाल सामान्य सर्दी के लक्षणों के इलाज में किया जाता है। यह सिर दर्द, गले में खराश, नाक बहना, मांसपेशियों में दर्द और बुखार जैसे लक्षणों से राहत देता है। सॉल्विन कोल्ड टैबलेट भोजन के साथ या भोजन के बिना लिया जा सकता है। खुराक और अवधि आपकी स्थिति की गंभीरता पर निर्भर करेगी। भले ही आप बेहतर महसूस कर रहे हों, तब तक आपको दवा लेते रहना चाहिए जब तक कि डॉक्टर यह न कहे कि इसका उपयोग बंद करना ठीक है। ऐसी ही हेल्थ टिप के लिए हमारे पेज को फॉलो कीजिए